أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. صدق اللہ مولانا العظیم. جتنی تقاریر ہوتی ہیں اس میں مراد تو اصل میں یہ ہوتی ہے کہ لوگوں تک وہ اطلاعات پہنچے جو بنائے عقیدہ ہیں. ختم نبوت کانفرنس میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ اجماع کا ہے. جتنی قرآن مجید کی آیات ہیں یا احادیث ہیں اس کے اندر مفسرین نے محدثین نے اتنی تاویلات کی ہوئی ہیں. مثلا ایک لفظ کا ایک معنی صریح ہو سکتا ہے, واضح ہو سکتا ہے, ایکسپریس پروبین کی قسم کا ہو سکتا ہے, بات صاف ستھری ہو سکتی ہے, اس کو کہتے ہیں صریحی یا نص. وہ حکم جس میں کوئی ابہام نہ ہو اس کا نام ہے نص. لیکن تاویلات انہوں نے اس طرح کی ہیں. تاویل کی تعریف یہ ہے کہ ایک لفظ کے اندر کئی معنوں کی گنجائش ہے لیکن مفہوم متبادر, جو لفظ بولو تو فوراً دماغ میں پہلا معنی جو آ جائے وہ معنی اصلی ہوتا ہے, اس کا نام ہے مفہوم متبادر. جو جو مفہوم متبادر ہوتے ہیں وہ نص صریح بھی ہو سکتے ہیں, ایکسپریس پروویژن بھی کہلا سکتے ہیں, لیکن جو دور دور کے معنی جو آدمی کافی غور بھی کرے, سوچ بچار بھی کرے, دلائل بھی دے, اس طرف ذہن مشکل سے جائے, کسی غرض سے بات کو موڑ کے اس طرف لے جانا جو دور کا معنی, اس کا نام ہے تاویل. اس میں لوگوں نے تاویلیں اتنی کی ہیں کہ کسی بھی آیت اور کسی بھی حدیث کے اندر معنی نص کے نہیں چھوڑے. اگر نص کے معنی مل سکتے ہیں تو اجماع میں مل سکتے ہیں. اس میں بھی بدقسمتی قوم کی یہ کہ ایک نظام معتزلی ہے وہ اجماع کا قائل ہی نہیں ہے, اور روافض میں شیعہ کے قائل نہیں. یہ مسلمانوں کے فرقے جو ہیں ان کو کافر اس وقت شمار کیا جائے گا جس وقت ان کی وہ بدعت جو ہے کفر کے درجے کو پہنچتی ہو. مثلا ہمارے بزرگوں نے کبھی وہابیوں کو کافر نہیں کہا جب تک کہ کوئی ایسا عقیدہ ان کا سامنے نہیں آ گیا جو مستلزم کفر ہے, یعنی کفر کو لازم کر دیتا ہے. ان ایسے بے ادبی کے کلمات کہے ہیں جیسا اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نے چند علماء دیوبند کے اندر کفر کا فتویٰ دیا ہے, لیکن دیوبندی ہونے کی وجہ سے نہیں دیا, وہابی ہونے کی وجہ سے نہیں دیا, ان کے ان گستاخانہ عقائد کی وجہ سے دیا جو ان کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں. اللہ حضرت کے آس خارجی جو جناب حضر قرار کو کافر کہتے تھے ان کو بھی ہمارے علماء نے کافر نہیں قرار دیا. یعنی ادھر صحابہ کے بارے میں کوئی ذرا آنکھ جھپک جائے فوراً کہتے ہیں یہ کافر ہو گیا ہے. ادھر حضرت علی مرتضیٰ جو سب سے پہلا مسلمان تھا اس کے متعلق کہا کہ وہ کافر ہو گیا ہے, ان کو کسی نے کافر نہیں کہا. اس نے تاویلات کر کر کے نا سب کو زخمی کر دیا ہے. اجماع پر آ کے بات ٹھہرتی ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ اٹل دلیل ہے, اس سے وہ آیتوں کے معنی جو ہیں وہ بھی ثابت ہو جاتے ہیں, حدیثوں کے معنی بھی ثابت ہو جاتے ہیں. جو بات قرآن اور حدیث سے ثابت ہو اس کے لیے اجماع کا لفظ نہیں بولا جانا چاہیے. قرآن سے جو ثابت ہے, حدیث سے جو ثابت ہے, اجماع تو مجتہدین کے اتفاق کا نام ہے.
मुज्तहिदीन ख्वाह कितने भी बड़े हैं लेकिन उम्मती हैं। हदीस कमजोर से कमजोर है पर नबी पाक का बोल है। आयत में ख्वाह कितनी भी मुश्किलात हैं लेकिन वो अल्लाह का कलाम है। उसके बारे में ये कहना कि इस बारे में ये इजमा है। कादियानियों का एक एतराज ये भी है, जब ये साबित करते हैं कि ये कुरान से साबित है खत्म नबूवत, हदीस से साबित है खत्म नबूवत, फिर इजमा का नाम क्यों लेते हैं? इसका जवाब सुनो, कुरान की आयत के बारे में, हदीस रसूल पाक सल्लम के बारे में कि जब उनसे साबित है तो फिर इजमा तो तीसरे दर्जे का कानून का माखज है, मसदर कानून है। पहला मसदर कुरान है, दूसरा मसदर हदीस है और तीसरा मसदर इजमा है। इसका नाम फिर क्यों लेते हो? का इसका नाम इस वजह से लेते हैं कि जिस वक्त कोई बात कुरान से साबित हो गई उस वक्त ये एहतमाल है कि मुमकिन है ये आयत मनसूख हुई हो, उसमें इस बात की भी गुंजाइश है कि मुमकिन है इसके वो माना ना हो जो लोग लेते हैं, इसका मुमकिन है वो माना ना हो को किसी और आयत के जरिए से या हदीस के जरिए से आम ना रही हो या मखसूस हो गई हो, मुख्तस हो गई हो। तो इन इबहामात से, इन शकूक व शुबहात से बचने के लिए इजमा इस्तेमाल होता है। अब ये माना मुराद है कि कुरान से जो आज तक आले इल्म ने खातमुन्नबीयीन साबित किया है, हदीस से जो खातमुन्नबीयीन साबित किया है, वो मुमकिन है तुम्हारे जैसे मूजियों को उसमें ये शक हो ये मनसूख हो गई थी आयत, या हदीस मनसूख हो गई थी, या इसके बाद हिस्से मनसूख हो गए थे, या इसके मजमून के बारे में मफहूम के बारे में ये इख्तलाफ हो गया था। इजमा का ये मतलब है, इसका माना भी यही है, इसकी मुराद भी यही है, इसके अंदर कोई नस्ख भी नहीं, मनसूख भी नहीं हुआ, अटल है। ये मोहकमात में से है, ये मुतशाबिहात में से नहीं है, अटल बात है। इस जगह इजमा का ये माना है, जैसा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह के जमाने में जो पहली जंग हुई थी मुर्तदीन के साथ, उनमें से सरे उनवान मुसैलमा अल कज़्ज़ाब की जंग थी। मुसैलमा अल कज़्ज़ाब एक मरतबा सरकार की बारगाह में हाजिर भी हुआ था। उसने कहा कि अगर आप ऐसा करें, जब तक आप जिंदा हैं उस वक्त तक आप खातमुन्नबीयीन हैं, जिस वक्त आपका विसाल हो जाए तो फिर मुझे चांस दिया जाए कि फिर मैं नबी बनूं, तो आप वो नबूवत मेरे लिए छोड़ जाएं। सरकार ने एक तिनका जमीन से उठा के फरमाया, इस तिनके के अंदर कुछ जान है, इतना भी तुझे कुछ नहीं दिया जा सकता सिवाय मुर्तद होने के, तो कोई शय नहीं है। इस जगह जो बात हमें साबित करना है वो ये है कि सरकार ने जो उसको फरमाया कि तू सिर्फ काफिर है इसके सिवा कुछ नहीं है, इसमें पहलू कितने थे? ये हो सकता था बता मेरी मुद्दत नबूवत कब तक है, मेरी नबूवत का दायरा कहाँ तक है, और फिर ये है कि इसके बाद जब मैं दुनिया से चला जाऊंगा तो फिर मेरी नबूवत बाकी रहेगी या नहीं रहेगी। इन जमान मकान शख्सियत कौम कबीला और नोए मखलूक इनमें से किसी चीज का तयन नहीं किया, तो सरकार ने उसे कुछ नहीं पूछा। इससे पता चला जो सरकारी दुआल मिला सलाम के बाद किसी तरह की नबूवत किसी के लिए साबित करे उसे पूछना नहीं है, उसको सीधा कहना कि तू काफिर है। अच्छा, इजमा बिजाते खुद क्या चीज है? इजमा उम्मते मुसलमा के जो मुज्तहिदीन हैं, मुज्तहिदीन उन कानूनदानों का नाम है जो तमाम उलूम इस्लामिया जो डेरिवेशनल प्रिंसिपल को डील करते हैं, यानी कुरान और हदीस से जो कानून अखज करने के कायदे हैं उनको कहना चाहिए डेरिवेशनल प्रिंसिपल्स, उनको फनून कहते हैं। इस पर सबसे पहले जो किताब लिखी थी वो हजरत इमाम शाफी ने लिखी थी,
उनसे किसी ने आपके आपसे आकर पूछा बताएं कि कुरान में वो आयत कौन सी है जिसमें इजमा का सबूत मिलता है। आपने एक रात में 3 मरतबा कुरान मजीद पूरा खत्म किया और उसमें ये आयत जो आज मैंने आपके सामने पढ़ी है ये सूरह निसा की आयत नंबर 115 है। उसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं यशा के किर रसूला जो रसूल से झगड़ा करे मिन बाद मा तबय्यन लहुल हुदा बाद इस बात के कि उसके सामने हदायत वाजे हो चुकी है वह यत्तबे दूसरी बात क्या और पैरवी करे गैरा सबीलिल मुमिनीन जो मोमनों का रास्ता है उसको छोड़ के कोई और रास्ता इख्तियार करे नुवल्लिही मा तवल्ला जिधर वो मोड़ा उस पर हम उसको मुसल्लत कर देते हैं वह नुस्ले ही जहन्नम और उसको जहन्नम में पहुंचाएंगे वसाअत मसीरा और वो बहुत बुरा ठिकाना है। ये पहली आयत है जो इजमा के बारे में पेश हुई है और इस पर उसूल फिका पर पहली किताब भी इमाम शाफी ने लिखी है। इमाम साहब रहमतुल्लाह इसका जिक्र किया है। अल्लाह वालों की आदत है किसी सच्चाई का इनकार नहीं करते। आज तक हनफियों में से ये कहते हैं कि पूरी रूए जमीन के दानश्वरों में हजरत इमाम अबू रीफा के बाद उस तरह का बंदा पैदा नहीं हुआ और उन्होंने ये कहा था सहाबा इजमा करें तो हम उसकी इतबा करेंगे उसके बाद का कोई इजमा का दावा करे हम उसे झगड़ा करेंगे मुकाबला करेंगे। और लिखा इमाम शम्सुल आइमा सरकसी ने उसूल सरकसी जिल्द अव्वल सफा 313 में वो कहते हैं इमाम अबू नीफा के मुज्तहिद समझे जाने के बाद कोई इजमा ताबईन में ऐसा नहीं हुआ जो हजरत इमाम अबू नीफा के तस्दीक के बगैर वो इजमा इजमा बन गया हो। इतना बड़ा कानूनदान है लेकिन आज तक हनफियों ने इनकार नहीं किया कि इमाम शाफी वाकई इस इल्म के मूजिद उसूल फिका उन्होंने पहले तरतीब दी। इस्तदलाल उन्होंने कैसे किया जो रसूल से झगड़ा करे इस बात के बाद के उस पर हदायत वाजी हो चुकी है यानी रसूल का फरमान जिसने हदायत को रोजे रोशन कर दिया है और तमाम हकायक अलम नशरख कर दिए हैं उसके बाद वो बात ना माने रसूल के कहे पर न चले आगे सजा क्या फरमाई उसको जहन्नम पहुंचाएंगे। उसमें दूसरा जुमला कौन सा था और मोमनों का रास्ता छोड़ के दूसरा रास्ता इख्तियार करे ये अरबी जुबान का कायदा है अल वावो लिल जमे वाओ जो है ये जमा के लिए आती है एडिटिव कंजंक्शन है। ये जो कंजंक्शन आते हैं उनके पहले भी और पीछे भी क्लाजेज आते हैं उनको कहते हैं कोऑर्डिनेट क्लाजेस। कोऑर्डिनेट क्लाजेस में जिनकी असली और मानवी और शरी हैसियत एक नहीं होती उनको कोऑर्डिनेट क्लाजेस में जिक्र करना मना होता है। मालूम हुआ रसूल की नाफरमानी और मुसलमानों के रास्ते को छोड़ के दूसरा रास्ता इख्तियार करना दोनों एक तरह के जुर्म हैं इसलिए कोऑर्डिनेट क्लासेस में उनका जिक्र किया। अतफ मातूफ का कानून उसको कहते हैं अतफ और मातूफ का कानून वाओ के जरिए से जो अतफ मातूफ आता है उसका मतलब यह है जिस तरफ बात को मोड़ा गया वो भी और जो बात मोड़ी गई है वो भी दोनों का हुक्म एक है दोनों की कानूनी पोजीशन एक है यानी नबी की नाफरमानी और मोमनों के रास्ते को छोड़ के दूसरा रास्ता इख्तियार करना दोनों एक तरह के गुनाह हैं एक तरह के जुर्म हैं इसलिए एक तरह की उनकी सजा है। इससे पता चलता है कि इजमा बाइंडिंग अथॉरिटी है पाबंद करती है इंसान को। लेकिन उसमें देखना यह है कि सरकार ने फरमाया जो गैरा सबीलिल मोमिनीन सारे मोमिनों का जो रास्ता है अल मोमिनीन के अव्वल में जो है इसको कहते हैं इंक्लूसिव अलिवलाम अलिवलाम इस्तिगराकी यानी सारे जो मोमिनीन शुमार हुए हैं जिनके
मोमिन होने पर सबका इत्तेफाक है। मसलन इमाम शाफी, इमाम अहमद हम्बल, इमाम हनीफा, इमाम मालिक, इनका जुज़वी मसाइल में, इज्तिहादी मसाइल में इख्तलाफ है। इज्तिहादी मसाइल तमाम जन्नियात में से हैं, इतकादी मसाइल जन्नियात में से नहीं है। इज्तिहाद का एरिया कौन सा है जिसमें किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह में कोई वाज़े हुक्म न आया हुआ हो, उस बारे में गौर करने का नाम है इज्तिहाद। इसलिए समझ जाएं, जहां लफ्ज़ कहा जाएगा ये मसला इज्तिहादी है, जैसा सहाबा के कराम के दरमियान जो क्लासिफिकेशन ऑफ स्टेटस है, उनके दर्जे की जो दर्जा बंदी है, वो मसला इज्तिहादी है। इसलिए कि सरकार ने सब सहाबा की तारीफ की है, लेकिन किसी एक का भी जिक्र यूं नहीं किया कि ये सबसे अफजल है। इसलिए ये मसला इज्तिहादी है। कुरान और हदीस में फजाइल सारे सहाबा के हैं, खुलफा के हैं, अशरा मुबशरा के हैं, हाजरीन बद्र के हैं, हाजरीन उखद के हैं, हाजरीन अखजाब के हैं, फतेह मक्का से पहले के मुसलमानों के, फतेह मक्का के बाद के मुसलमानों के, सबके फजाइल हैं। लेकिन एक शख्स की फजील अफजलियत पूरे कुरान में और पूरे इस्लाम में और सियासतता में किसी जगह नहीं है। इसलिए ये मसला इज्तिहादी है। अब जब इज्तिहाद में वो इत्तेफाक कर जाएंगे, अब देखना यह, ये इत्तेफाक जो करेंगे ये कौन है? ये सारे उम्मती हैं। किसी उम्मती के मासूम होने की कोई शहादत कुरान और हदीस में नहीं है। कुरान की कानून की बेगुनाही असल में उसकी अथॉरिटी है। कानून खुद मुजरिम ना हो, कानून बेगुनाह हो, उसको दिमाग माने कि जगह कानून मुनसिफ है, कानून ने ज्यादती नहीं की। अब जनाब उसकी अथेंटिकेशन किस तरह होगी? का मुज्तहिदीन के इत्तेफाक से होगी। इनमें कोई मासूम है? का मासूम तो कोई भी नहीं। का जब ये खुद मासूम नहीं है, इनका बनाया हुआ कानून का किस तरह मासूम होगा? का कायदा इसमें एक है, ये है नामी शरा हुसामी, हमारे उसूल फिका की दरसियात की किताब है। उसके अंदर ये बहस है कि हजूर ने ये अमर वाजे करना चाह है कि नबी मासूम होता है, नबी के बाद कौन मासूम होता है? का पूरे मुजतहिदीन का इत्तेफाक और इत्तेहाद मासूम होता है। जब वो खुद मासूम नहीं है तो उनका इत्तेहाद मासूम किस तरह है? का सरकार ने ये बावर कराना चाह कि अगर गुनहगार भी मिलके आपस में सच्चे दिल से इत्तेफाक कर लें तो उनकी बेगुनाही की शहादत बन जाती है। समझे हो? आपस में इत्तेफाक करके रहो। मुसलमानों का जमहूरी मजहब आले सुन्नत वल जमात है। ये क्या वजह है कि शाफी आले सुन्नत से बाहर नहीं शुमार होते? हालांकि इख्तलाफ है, मालकी उनके साथ इख्तलाफ है, मगर आले सुन्नत से बाहर नहीं शुमार होते। हनफी, मालकी, ये सारे, इनमें इख्तलाफ है, मगर ये आले सुन्नत से बाहर नहीं शुमार होते। क्यों? कि इनका इख्तलाफ जो है ये इज्तिहादी मसाइल में है, यानी जिनके अंदर कुरान और हदीस की कोई अटल फैसला मौजूद नहीं। इनका इख्तलाफ उन मसाइल में है जो इतकादी मसाइल हैं, उनमें ये मुत्तफिक हैं। तो अब पता चला कि अमल के फर्क से फिरके नहीं बनते, अकीदे के फर्क से फिरके बनते हैं। ये जिन लोगों से हमारा इख्तलाफ है, अकायद का उनसे इख्तलाफ है। और एक बात उस दिन मैं अर्ज करने लगा था इजमा पर कॉन्फ्रेंस के मौका पर, लेकिन मुश्किल ये है जिस तरह उस सपेरा आकर के डिस्प्ले नहीं करता, जगलर आगे डुगडुगी बजाता है, इस तरह ये कॉन्फ्रेंसों की तकरीरें जो हैं ये बिल्कुल उसी तरह हैं जिस तरह एक डुगडुगी बजाए, बंदे इकट्ठे हो जाएं, बात कुछ ना करे, बात खत्म हो जाए। तो चूंकि हमारी दावत पर लोग आए हुए होते हैं पाकिस्तान से या दूसरे ममालिक से, इसलिए उनको मुनासिब वक्त देना, उनकी बातों को अकोमोडेट करना, उनकी खिदमत तवाज़ो का पास करना, ये हमारे फ़राइज़ में होता है।
उसमें जो बात अर्ज करी थी, कायदा बयान करने लगा था, वक्त खत्म हो गया। वो कायदा क्या था? जो आयत, जो हदीस, जो हुक्म गैर मुद्रक बिल कयास हो, यानी फिक्र इंसानी के जरिए से वो मालूम न की जा सके, उसको कहते हैं गैर माकूलुल माना, गैर मुद्रक बिल कयास। और इसी तरीके से और भी चंद नाम उसके फिका में आते हैं, यानी जिस बात, जिस हुक्म को, जिस आयत को दिमाग कहे कि ये बात हमारी समझ में नहीं आती, उसको कहते हैं गैर माकूलुल माना। अब ये आयत जो है कि जितने मोमिनीन उनका रास्ता छोड़ के दूसरा रास्ता इख्तियार करें, जब बंदे ये सारे ही गैर मासूम हैं, तो इनका इकट्ठ मासूमियत किस तरह बन गया? दिमाग नहीं कबूल करता। बहुत सारे बंदे गुनेगार इकट्ठे हों तो परहेजगारी शुरू हो जाती है, इसको दिमाग इंसान इंसानी कबूल नहीं करता। 10 गलतियां मिलाएं तो एक सही बात बन जाती है, 20 झूठ कहें तो एक सच बन जाता है, जिससे दिमाग इस बात को कबूल नहीं करता। इसी तरीके से इस बात को भी कबूल नहीं करता कि मुज्तहिदीन जो सारे ही गुनेगार हो सकते हैं वो इकट्ठे हो जाए तो मासूमियत बन जाती है। का दरअसल इसकी तय में राज ये है कि सरकार ने फरमाया लन तजतमे उम्मती अलद दलाला, मेरी उम्मत जो है वो कभी गुमराही पर इकट्ठी नहीं होगी, जब कभी इकट्ठी होगी तो सच्चाई पर इकट्ठी होगी। इस जगह सरकार ने उम्मत की बेगुनाही की जमानत दी है, इसलिए इस पर गौर करना होगा, क्योंकि ये नस जो है गैर माकूलुल माना है, माना इसके समझ नहीं आते। जब पूरी दुनिया के सारे मुसलमान, उनमें से मासूमियत का अकीदा किसी का भी नहीं, ये बेगुनाह है, बेखता है, इसमें कोई गलती नहीं पाई जाती, जब किसी के बेखता होने की शहादत भी नहीं है, तो उन सब के इकट्ठा होने से उसको ये समझना कि अब सच्चाई बन गई है। ये बात समझाने के लिए अर्ज कर दो, देखें बहुत सारे झूठ कहें तो मिलकर झूठ कहते वो सच्चाई बन जाती है। अब इस जगह बहुत सारे झूठ कहने से सच्चाई बन जाती है, इस पर कयास नहीं कर सकते, इसलिए बहुत सारे झूठे मिल जाएं और इत्तेफाक कर जाएं, इनकी सच्चाई पर शहादत कोई नहीं है, मगर सारी उम्मत के लोग इकट्ठे हो जाएं, इनकी सच्चाई और बेगुनाही पर शहादत मदीने वाली सरकार की है। तो ये गैर माकूलुल माना है, इसलिए गौर करना पड़ेगा कब तक इकट्ठी नहीं हो सकती, किस किस जगह इकट्ठी नहीं हो सकती, कौन कौन से ग्रुप में इकट्ठी नहीं हो सकती। तो जिस वक्त सरकार के सहाबा ने मुसैलमत और कज़ाब के खिलाफ जंग लड़ना चाहिए, उस वक्त इस पर गुफ्तगू हुई कि गौर करो कि सरकार खातमुन नबीयीन है, अगर कोई पहलू इसमें पूछने का है तो फिर मुसैलमत उनसे कज़ाब से पूछें। उन्होंने फरमाया नहीं, सरकार ने मुतलकन कहा है वो काफिर है, हर जमाने के लिए सरकार खातमुन नबीयीन है, हर कौम के लिए खातमुन नबीयीन है, हर मुल्क के लिए खातमुन नबीयीन है, दुनिया में खातमुन नबीयीन है, आखिरत में खातमुन नबीयीन है, जन्नत में खातमुन नबीयीन है, कोई गोशा इसका ऐसा नहीं जिसमें खातमुन नबीयीन की शहादत न मिलती हो। और ये सबका इत्तेफाक है, इस इत्तेफाक की वजह से ये मफहूम जो गैर माकूलुल माना है, यानी अकल उसको तस्लीम नहीं करती, का अकल तू ठहर जा, मैंने तेरा कलमा नहीं पढ़ा हुआ, मैंने नबी पाक अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ा हुआ है। इसलिए जब अकल और नबी पाक का फरमान आपस में टकरा जाए तो बेहतर है कि पास रहे पास बाने अकल, लेकिन कभी कभी इसे तनहा भी छोड़ दे। बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, अकल है मैं भी तमाशा है लबे बाम अभी। ये सरकार के सहाबा के काम हैं, वो माकूलुल माना नहीं है, वो सब नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो तालीमात हैं उन पर अमल है। बस कोई आदमी अपने आप को खतरे में खुद डाले ये दुरुस्त नहीं है।
जिस वक्त सरकार ने कलमे और ईमान की सिफात बयान की तो उज़र अम्मार इब्न यासर रदी अल्लाह तआला के साहबजादे उन्होंने खुल खुला कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। उज़र जुर्म था, ये हाईली कल्पेबल एक्शन था, ये काबिल मुआफी नहीं था। तो फिर उनके अकरबा ने और बाहौल पूरे ने कहा, तुम गुलाम के बेटे हो, तुम्हारी हैसियत आजाद लोगों की नहीं है, तो तुम इसलिए ऊंचा कलमा ना पढ़ो। उनका सरकार ने जो उसके फजाइल बयान किए, अब मेरी अकल जो है मगलूब है, सरकार का फरमान गालिब है। ये नाम मुबारक इतना फिर लेंदे क्यों डरिए, नाम मुबारक लेंदे चलिए जो बीते सो जरिए। अब ये फैसला हो गया कि किसी भी दौर में जो भी कोई आदमी खड़ा हुआ सिवाय कत्ल के अपनी तभी मौत से कोई नहीं मरा। एक सिजा थी जो औरत जिसने मुसैल बिन कज़्ज़ाब से निकाह किया था और निकाह भी बड़ा शर्मनाक था, अपनी उम्मत को लेकर के आई, उसने ऊपर के बाला खाने में उसको बुला लिया, उसको कहा खिड़की से मुंह बाहर निकाल के अपने उम्मतियों से कहो कि मेरा निकाह हो गया। किसने निकाह पढ़ा? अल्लाह ने पढ़ा। कहाँ पढ़ा? अर्शे इलाही पर पढ़ा। गवाह कौन था? गवाह कोई नहीं था। बाद में उम्मतियों ने पूछा कि ए नबिया साहिबा मेहरबानी करो, बताओ तुम्हारा बैर कितना मुकर्र हुआ है। उसने दरवाजा खटखटा के मुसैलबों से पूछा, मेरा मेहर आपने क्या मुकर्र किया है? उनका तेरा मेहर यह कि तेरे उम्मतियों को दो नमाजें माफ है। मौजूदा वक्त में भी एक फिरका है जो दो नमाजें नहीं पढ़ता। मेरा ख्याल है कि ये माँ की तरफ से ये सखावत हुई है। तो एक वो है दौरे सहाबा में वो मुसलमान हुई थी, तौबा की थी उसने, इसके सिवा जितने भी खड़े होते रहे सबको कत्ल की सजा होती रही। जिसका माना यह है कि हर दौर में ये बीमारी रही है। सरकार के दौर में अस्वद अंसी एक, तुलैखा बिन खवैलद असदी दो, और सिजा तीन, और मुसैल मतलब कज़ाब चार। इन चार शख्सियतों ने नबूवत का दावा किया। नबूवत का दावा करने की क्या वजह थी? गरीब आदमी थे, इन्होंने कहा नबूवत बड़ा अच्छा कारोबार है, इसमें देखो सरकार ने ये दावा किया है, आनन फानन क्या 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 बन गया है, हुकूमत बन गई है, रियाया बन गई है, खजाना बन गया है, कानून बन गया है, अदालतें बन गई हैं, एजुकेशन का बंदोबस्त हो गया है, राशन का कपड़े का बंदोबस्त हो गया है, मकानों का बंदोबस्त हो गया है, अगर हम भी नबूवत का दावा करें तो हमारा काम भी चल जाएगा। लेकिन जिस मुसैलमतुल कज़्ज़ाब का असर देखा तो असद अंसी के रोंगटे भी खड़े हो गए। उसको फैरोज नामी उसके करीबी रिश्तेदार ने कत्ल कर दिया था, वो यमन का रहने वाला था। इसे तुलैखा इब्ने खवैलद असदी, असदी कबीले का था, उसको भी कत्ल कर दिया गया। और बाद बहुत भूखे भूखे आदमियों ने भी नबूवत के दावे किए। उनमें एक आदमी था जिसने अब्बासिया के दौरे हुकूमत में दावा किया, बादशाह के कोर्ट में उसको पेश किया गया। उनका यार इसकी तो बुरी हालत है, इसको पहले कुछ खाने को दो, इसका होश ठिकाने आए, फिर इससे कुछ बात करें। उसको जाके खाने वाली जगह बंद किया, अच्छी तरह खाने पीने का उसको चांस दिया। हफ्ता भर बोर्ची खाने में रहा, निकाल के लाए तो पूछा, बता नबूवत का दावा करते हो, इन दिनों भी कोई वही हुई है? उन्होंने कहा बिल्कुल हुई है। उन्होंने कहा क्या वही हुई है? उन्होंने कहा या यो नबी हो वो बोर्ची खाने भी सी रही हो। अब नबी करीम रऊफुर रहीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिही वसल्लम से जिस इजमा की अथॉरिटी हमारी किताबों के अंदर मौजूद है, एक सहाबा का इजमा है जो नस्सी ताम हो,
सारे बोल के कहें, अगर एक भी बोलने से रह जाए उसको इजमाए सकूती कहते हैं, वो दलीले कती नहीं बनता। सबका बोलना जरूरी होगा, सिर्फ सहाबा का इजमा ऐसा है। इजमा क़यामत तक जारी रहेगा, लेकिन इस इजमा का दर्जा वो नहीं है। यानी आले सुन्नत का ये मजहब है, इजमा खत्म नहीं हुआ ना आइंदा खत्म होगा, क़यामत तक ये जारी रहेगा। मगर ये जरूरी है कि आप समझें, सहाबा का इजमा और चीज है, बाद के लोगों का इजमा और चीज है। इजमाए नसी ताम, जितने उस वक्त के मुज्तहिदीन उस मजलिस के अंदर मौजूद हैं, वो सारे बोल के कहें कि हम इससे मुत्तफिक हैं। ये जो खत्मे नबूवत है, इस पर सहाबा का इजमाए नसी ताम है। जिस वक्त तैयारी हुई, कुल 13,000 आर्मी थी और वो सारे मुज्तहिदीन थे, जिनमें हज़रत अबू सिद्दीक मौजूद हैं, हज़रत उमर फारूक मौजूद हैं, अशरा मुबशरा मौजूद हैं, हाजरीन बद्र मौजूद हैं, लेकिन सबका फकाहत में, कानून में एक दर्जा नहीं है। सबसे बड़ा कानूनदान आलम इस्लाम का हज़रत अदर करार है। अना मदीनत इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। और फिर हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक ऐसा सर्टिफिकेट जारी किया हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद को, जो किसी दूसरे सहाबी को नहीं दिया। वो फरमाया, रदीतु लि उम्मती मा रदियल्लाहा इब्नु उम्मे अब्दिन, मैं अपनी उम्मत के लिए वो चीज़ पसंद करता हूँ जिसको हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद पसंद करें। ये पावर ऑफ लेजिस्लेशन उनको डेलीगेट की है, कानून साजी का हक उनको दिया है। वो सखित लहा मा सखित लहा इब्न उम्म अब्दिन, और मैं अपनी उम्मत के लिए वो चीज़ नापसंद करता हूँ जिसके लिए हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद उसको नापसंद करें। इन्हें उनकी पसंदीद, ये तस्वीर कानून है, इन कानून साजी का जवाब सरकार ने दिया है, और उनकी नापसंदीद को सरकार ने गैर कानूनी करार देने की शरत अता फरमाई, ये भी उसमें मौजूद है। और हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये भी उस वक्त मजलिसे कानून साज के मेंबर बन चुके हुए हैं। इनको नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कभी हिब्रुल उम्मत कहा था, तर्जमानुल कुरान कहा था। सहाबा में, ताबईन में, उम्मत में जहाँ हिब्रुल उम्मत का लफ्ज इस्तेमाल हो या तर्जमानुल कुरान इस्तेमाल हो, तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास उससे मुराद होते हैं। ये उसमें मौजूद हैं। जिस वक्त सरकार मदीना तैयबा में तशरीफ लाते, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि ये जो बैतुल खला में पानी वाला लोटा तहारत के लिए ले जाते हैं, ये कस्टमरी ला के तहत है, कानून रिवाज के तहत। जिसका मतलब यह है कि इस्लाम ने कस्टमरी ला को बाकायदा लीगलाइज किया है। अगर वो इस्लाम के किसी डायरेक्ट और एक्सप्रेस प्रोविजन के साथ कॉन्ट्रडिक्ट ना करे, जब तक उसके साथ तसादम ना खाए, उस वक्त तक उसको लीगलाइज किया जाएगा। कहा ये लोटा बैतुल खला में ले जाना, तहारत करना, ये आदमी की तहारत के लिए मददगार और मुफीद है, गो ये यहूदियों की ईजाद है, मगर ये कस्टमरी ला जो है कानून में इस तरह रवा है। हुज़ूर बैतुल खला में तशरीह ले गए, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पानी का लोटा वजू के लिए भर के सरकार का इंतजार करना शुरू किया। जब सरकार तशरीफ लाए तो सरकार ने पूछा, ये लोटा पानी का किसने भरा? उनका, या रसूल अल्लाह, मैंने भरा। आप रहमतुल्लाह मौला करीम इसके सीने को इल्म और हिकमत से उस तरह भर दे जिस तरह इसने पानी का लोटा भरा है। देखें सरकार की बारगाह में जो इनामात के बाड़े बटते, उनका रेट क्या है। एक 10 साल का बच्चा पानी का लोटा सिर्फ भरा है, उसको एक आन की आन में हिब्रुल उम्मत बना दिया, तर्जमानुल कुरान बना दिया। सबसे ज्यादा जो पूरे कुरान पर काम किया है वो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने किया है। क़रात पर सबसे ज्यादा जिसने काम किया है वो उबैय इब्न काब रज़ियल्लाहु अन्हु। जिस आदमी ने लीगल एस्पेक्ट ऑफ द होली कुरान पर काम किया है, कुरान के कानूनी पहलुओं से ताल्लुक रखने वाली जिन आयात पर
गुफ्तगू हुई है उसको कहते हैं अहकामुल कुरान। अहकामुल कुरान पर सबसे ज्यादा वजनी और सबसे ज्यादा बड़ा काम पूरी उम्मत में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद ने किया है, इसीलिए पूरी उम्मत के फुकहा जो हैं वो बिलवास्ता या बिला वास्ता इमाम हनीफा के शागिर्द हैं, क्योंकि इमाम हनीफा इस सिलसिले के शागिर्द हैं, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद के सिलसिले के और वो जनाब हैदर करार के सिलसिले के, ये सब लोग वहाँ मौजूद हैं। इनकी मौजूदगी में ये फैसला हुआ का उससे हरगिज नहीं पूछना, नहीं तो खैबर की जंग में सरकार मौला मुसा लड़ने गए थे तो सरकार ने उनको पहले इस्लाम की दावत दी कि ऐ खैबर के यहूदियों अगर तुम इस्लाम को कबूल करो तो तुम्हारे साथ कोई जंग नहीं करते। जो हनाबिला का मजहब है और शवाफे का कि हजूर के गुस्ताख से इस्तेताबत नहीं करनी, इस्तेताबत क्या क्या मतलब, तोबा नहीं मांगनी, का उसको बगैर तफसील के कत्ल करना है, क्योंकि सरकार की गुस्ताखी जो है ये कानूनी जुर्म भी है और इस्लामी गुनाह भी है। इस्लामी गुनाह की सजा क़यामत के मैदान में होगी, लेकिन जुर्म का फैसला इस दुनिया में होता है। जैसा एक आदमी किसी बंदे को मार डाले और पुलिस के आने से पहले पहले कह दे मैंने तोबा कर दी है, कानून कहेगा कि तोबा का ताल्लुक गुनाह से बनता है और वो क़यामत में फैसला होगा, ये जुर्म है, जुर्म की सजा इस दुनिया में होगी। फर्क समझ में आया कि गुनाह और जुर्म में फर्क क्या है? तो खैबर के कुफार से यहूदियों से मौला मुर्तजा ने पूछा कि उनसे कहा तोबा करना चाहते हो तो जंग नहीं होती, अगर तुम इस्लाम को कबूल कर लो तो तुम्हारे साथ कोई झगड़ा नहीं होगा, कोई शको शुबा है तो मुझसे बात करो मैं उसको दूर करता हूँ। लेकिन मुसैलमतुल कज़्ज़ाब से पूछने की कोई बात हुई, कहा उससे नहीं पूछना, जो उससे पूछेगा वो भी काफिर हो जाएगा, क्योंकि उसके दिमाग ने सरकार के बाद नबूवत की पॉसिबिलिटी मान ली है, जो सरकार के बाद किसी नए नबी के आने को मुमकिन समझे, सिर्फ मुमकिन समझना ही कुफर है। तो इसलिए आज तक ये फैसला मुसलमान तौर पर चला आ रहा है, कता नजर इस बात के कि वो मिर्जा उसका मुद्दई है या कोई और मुद्दई है, उसके लाख मुद्दई लाख के लाख काफिर हैं और उनसे कोई दलील पूछे तो वो भी काफिर है। तो अब ये मसला जो कॉन्फ्रेंस में आपको जानना चाहिए था वो ये है, सहाबा का इजमाए नसी ताम हो, सारे मुज्तहिदीन बोल के कहें, अगर एक भी उसमें से इख्तलाफ कर जाए इजमा मुनाकद नहीं होगा, और अगर इजमा उसको कोई करार देगा तो इजमा जन्नी होगा, दलील कतई नहीं होगा। जैसा कि इब्न हाजिब मालकी मजहब के आदमी हैं और उनकी मशहूर किताब है काफिया इल्म नाव में, उनकी मशहूर किताब है इल्म सर्फ में शाफिया, शाफिया और काफिया मशहूर तरीन किताबें हैं और मुश्किल तरीन किताबें हैं दोनों अपने अपने इल्म में। उनकी किताब है हाजिब, उस के अंदर आपने ये बताया उनका हजरत अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत पर जो इजमा हुआ वो इजमा नाकिस है, न वो दलील शरी है न वो हुज्जत शरिया है न वो इजमा है। क्यों? कि हजरत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इख्तलाफ किया था कि मैं नहीं आपको खलीफा मानता, न उनको खलीफा माना है और न हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माना है। आज का मौलवी जब दबा के चल पड़ता है तो कहता है जो खुलफा को खुलफा न माने वो काफिर है, या साद बिन उबादा तो वो आदमी है वो अकबी भी है बदरी भी है और सरकार का अलमबरदार भी है। अकबी उन सहाबा को कहते हैं कि जिन्होंने मक्के शरीफ में जाके सरकार के हाथ पर इस्लाम कबूल किया, गुनाहों से तौबा की और सरकार को मदीना तैयबा में आने की दावत दी और आपसे ऐद किया कि जिन जिन चीज़ों से हम अपने खानदान को आल अयाल को बीवी बच्चों को बचाते हैं आपके खानदान को आपके बीवी बच्चों को भी उनसे बचाएंगे, ये उस बैज के आदमी हैं, इसलिए उनको अकबी कहते हैं, उनसे भी जन्नती होने का वादा है। दूसरा ये बदरी हैं, सरकार के एक सहाबी से हातिब इब्ने अबी बलता रज़ी अल्लाह अन्हु साजिश साबित हो गई
हज़रत उमर कहने लगे या रसूलल्लाह मैं इसको कत्ल करने लगा हूँ। आपने कत्ल कैसे करोगे, तुम्हें पता नहीं ये बदरी सहाबा है, बदरी सहाबा में से है। और बदरियों को अल्लाह ताला ने अपने रहमत के पर्दों से झांक के कहा, बदरियों आज के बाद कुछ करो, इस मैदान की गर्मी में जो तुम गाम आए हो और 313 ने उठ के 970 का रास्ता रोका है और ऐसा उनको तहस नहस करके छोड़ दिया है जैसे गाजर मूली को काट के फेंक देते हैं, तुम्हारा ये कारनामा हमारे रहमत के दफ्तर में ऐसे रूफे जली से लिखा हुआ है, खा कुछ भी करो कोई ताकत तुम्हें दोजख में नहीं ले जा सकती, उनमें से भी एक है। और जिस वक्त सरकार बद्र में जा रहे थे, उस वक्त सरकार ने बद्र के करीब चलकर रेफरेंडम किया था, इस्तेस्वाब किया था, राय ली थी सबसे कि बताओ, पहले तो हम एक काफिले का इरादा करके आए थे कि अबू सुफयान के काफिले पर हमला करेंगे क्योंकि हमारे काफिलों पर वो हमला करते हैं, लेकिन अब पता चला है कि वो बुमाया अपने साजो सामान के रुपए पैसे के मक्के में पहुंच गया है और उसका माल भी जान भी महफूज है, अब पूरा अरब टूट के आ गया है। तो इतने ऊंट जिबा होते हैं सुबह और शाम को, 1000 से ज्यादा बंदे हो सकते हैं, कम नहीं हो सकते, इसलिए अब बताओ आगे जाना चाहिए कि नहीं। उधर तो कुछ सहाबा उठे लेकिन सरकार ने उनकी तरफ ज्यादा ध्यान नहीं दिया। हजरत मिकदाद रदी अल्लाह तआला हुज़ूर के एक सहाबी हैं जिनके सच्चा और पक्का होने पर तमाम आलम इस्लाम का इत्तेफाक है। उनका या रसूलल्लाह हम कौम में मूसा नहीं है जिन्होंने कहा था, उसाओं ने वादी सीना मौजूद है जिन्होंने कहा था तू जा तेरा खुदा जाए जाके लड़ो हम तमाशा देखेंगे, या रसूलल्लाह हम मुअद्दिबाना अर्ज करते हैं कि आप भी तमाशा देखें, आपका खुदा भी तमाशा देखे, मर्द के बच्चे हुए तो लड़के दिखाएंगे, दुनिया मानेगी कि हम आप पर कुर्बान होना जानते हैं। लेकिन वो भी मुहाजिर थे तो वो तो घर बार लुटा के आ गए थे, उनके बारे में इस्तेस्वाब के माने कुछ नहीं थे। उधर मुराद ये थी कि सबसे ज्यादा वेट इनका था हजरत साद बिन उबादा का, क्योंकि कुल मदीने शरीफ जो लोग आए थे वो सिर्फ 70 थे और अकेले आदमी जो आए थे इसकी जिसके कहने पर हजरत साद बिन उबादा थे 170 आदमी थे। और उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आप फरमाते हैं लड़ें या ना लड़ें, आपकी मर्जी आखिरी फैसला है, आप अगर यूं कह दें कि आप ये समुद्र की जो मौजें नजर आ रही हैं इनके गले पड़ जाओ, आपके खुदा के इज्जत और जलाल की कसम खा के कहते हैं, लड़ने से तो कई नतीजे निकल सकते हैं लेकिन समुद्र की मौजों से टक्कर खाने से सिवाय मौत के कुछ नतीजा नहीं, आपकी पहली आवाज पर अगर कूद ना जाए तो मर्द के बच्चे ही नहीं है। ये वो सहाबी है। अब अगर तुम कहते हो कि खलीफे को खलीफे ना माने तो काफिर हो जाता है, ऑन रिकॉर्ड ये बात मौजूद है, अल बदाया व निहाया ने लिखा है, इबन सीर ने कामिल में लिखा है और सीरत इबन शाम ने लिखा है, मुस्लिम शरीफ का मतन है कि हजरत साद बिन उबादा ये खड़े हुए इन्होंने ये बात कही। इसके बाद ये नहीं कहा कि हम इस पर सोच करेंगे, इससे वो प्रिंसिपल निकलता है कि जिस वक्त नबी करीम की नस सामने आ जाए वो हुक्म जिसमें शको शुबा न हो उस पर इज्तिहाद हराम है, इज्तिहाद उसमें करेंगे जिसमें सरकार से बात साफ मालूम ना हो। क्यों भाई, ये कानून इजमा आपके जहन में अच्छी तरह बैठ गया होगा, जिस बारे में सरकार का या कुरान का कोई वाज़े हुक्म मौजूद न हो, अगर उस वाज़े हुक्म को मैं नस कहूंगा आइंदा, जिस बारे में नस्से किताबुल्लाह और नस्से रसूलुल्लाह न हो, यानी ऐसी कोई आयत या ऐसी कोई हदीस जिसमें साफ साफ और वाज़े तरीके से सरकार का और परवरदिगार का हुक्म साबित न हो, उसमें इज्तिहाद दुरुस्त है। लेकिन जिस वक्त आप कहेंगे लड़ जाओ समुंदर से, अब सरकार का हुक्म इसमें शको शुबा कोई है नहीं, अब अगर इसमें देर करें, आज भी ये कानून मौजूद है नस्से किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की मौजूदगी में, नस्से रसूलुल्लाह की मौजूदगी में इज्तिहाद हराम है। अब बताओ खुलफाए राशिदीन के मतलब तो ये कहते हो जो उनको ना माने वो काफिर है, अब बताओ हजरत साद बिन उबादा के बारे में क्या कहोगे, उनको हजरत उमर फारूक ने मजलिस में पकड़ के इतना मारा। सीरत इब्ने हिशाम जिल्द नंबर 2 सफा 660।
ये मदीना तैयबा यूनिवर्सिटी में लगती है किताब, सबसे पहली सीरत की किताब और सबसे मोतबर किताब सीरत इब्न हिशाम है। उसके अंदर किताब का नाम लिया, जिल्द का नाम लिया, सफ़े का नाम लिया। कहते हैं कि खुद कहते हैं कि मैंने साद बिन उबादा को गिरा लिया, मैं उस पर सवार हो गया, उसको ऐसा कुचला के अदमुआ करके छोड़ दिया, वो फिर मदीना शरीफ छोड़ के ही चले गए। अब अगर खुलफाए राशिदीन में से किसी के ना मानने को आप कुफर से ताबीर कर दे, उसके मतलब क्या होगा? फिर जिन्होंने हजरत अदर करार को खलीफा नहीं माना, उनका क्या बनेगा? एक तरफा ही वन वे ट्रैफिक चल रही है, आपको सोचना होगा। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी किताब फतावा ज़विया जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 101, वो फरमाते हैं कि मजहब तहकीक के मुताबिक तमाम खुलफाए राशिदीन का मुनकर काफिर नहीं होता, क्योंकि उस पर इजमा जो है वो कतियत के माना देता है कि जो जरूरियात दीन पर हो, खिलाफत जरूरियात दीन में से है ही नहीं। ये किसने लिखा कि खिलाफत जरूरियात दीन में से नहीं? आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने लिखा, एक इमाम रब्बानी मुजद्दद अलफ़सानी शेख अहमद सरहंदी, आपकी मकतूबात शरीफ जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 51, उसके अंदर इमाम रब्बानी मुजद्दद अलफ़सानी शेख अहमद सरहंदी लिखते हैं सफे 51 पर, कहते हैं कि खिलाफत जो है ये जरूरियात दीन में से नहीं है। ये तो जब झगड़े पड़े तो फिर इसको लिखना शुरू कर दिया, वगरना खिलाफत का मसला ऐसा जैसा रास्ते में जाते जाते कोई चीज रास्ते में पड़ी मिल जाए तो उसको उठा ले, इस तरह की चीज है। आई बात ख्याल शीब में? तो इजमाए नसी ताम और वो भी सहाबा का, वो दलील कती है। उसके बाद के जो इजमात हैं वो कोई भी दलील कती नहीं बनेगा। आइंदा जुमे पर मैं इंशाल्लाह इजमा की मजीद वजाहत करूंगा, ताकि कम अज कम आपको इजमा के बारे में बात पूरी तरह वाज़ेह हो जाए।